हमारे फ्री फायर कम्युनिटी के टॉप 3 ऐसे यूट्यूबर जिसके पास बहुत ज्यादा दाम का बाइक है और नंबर 1 पे जो यूट्यूबर आता है उसके पास इतनी महंगी बाइक है और आप उसके बदले एक लग्जरी कार भी खरीद सकते हो। नंबर 3 पे आते हैं ज्ञान गेमिंग। इनके पास यामाहा R15 बाइक है जिसका प्राइस 1,80,000 से भी ज्यादा है। और नंबर 2 पे है ग्रेजुएट गेमर। इसके पास KTM RC200 बाइक है। इस बाइक का प्राइस 2,20,000 से भी ज्यादा है। और नंबर 1 पे जो यूट्यूबर है उसके बाइक के बदले आप 10 स्प्लेंडर खरीद सकते हो। तो उस यूट्यूबर का नाम जानने से पहले अगर आप भी माँ कसम वाले वीडियो से नफरत करते हैं तो इस शॉर्ट को एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर देना। सो भाई लोग, नंबर 1 पे है लोकेश गेमर जिसके पास कावासाकी Z900 है। इसका प्राइस 10 लाख से भी ज्यादा है।